बिजली के तारों पे परिंदों को करंट क्यों नहीं लगता। हेलो अस्सलाम वालेकुम, माइंड एबिलिटी की एक और वीडियो के साथ मैं हूं आप लोगों का अपना दोस्त अमशेद अली। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। वीडियो की तरफ आने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों को बताता चलूं, अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करें, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लें। अब बात करते हैं कि वीडियो किस चीज़ की है। जी बिल्कुल, वीडियो के पहले 5 सेकंड से आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं एक वीडियो पे जो है कि वाई डोंट बर्ड्स इलेक्ट्रोकटेड ऑन पावर सप्लाई, के बिजली के तारों पे परिंदों को करंट क्यों नहीं लगता। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Would you ever touch a live electrical wire? Of course not, because it is likely to kill you. So how come birds can sit unruffled on high voltage power lines? जी बिल्कुल, ये एक सवाल जो भी जितने भी बच्चे होते हैं, स्पेशली क्लास 4 से लेके 8 तक, उन बच्चों के माइंड में सवाल बार बार आता है कि अगर हमें करंट लग रहा है तो परिंदों को करंट क्यों नहीं लग रहा, क्या वजह हो सकती है। उनकी जो वो जुस्तजू है वो इस टॉपिक पे काफ़ी ज़्यादा होती है। तो चलिए देखते हैं कि क्या बता रही है। What magical ability do they have to withstand such contact? To understand that, we must first understand electrical current. Electrical current is the movement of electrons. These electrons travel from the power station to your house through the mains. They then move through the power lines, through your electronic devices, and eventually... समझाने में जो स्टार्ट में बता रहे, काफ़ी आसान तरीके से वो लोग क्या कर रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले अगर हम इस बात को समझ सके कि बिजली आखिर है क्या, इलेक्ट्रिसिटी है क्या, अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी की समझ आ जाए कि है क्या और हमारे घर तक कैसे आती है, तो हम इस बात को इजीली समझ सकते हैं कि जितने परिंदे होते हैं उनको करंट क्यों नहीं लगता। Return to the mains. This process takes place in a closed loop. This closed loop is necessary in order for electricity to... अगर देखा जाए जितनी भी हमारी ये इलेक्ट्रिसिटी होती है, उसमें क्या होता है कि जब एक वायर से बिजली आती है तो उसको हम दूसरे वायर से कनेक्ट करवाते हैं, चाहे वो बल्ब के ज़रिए हो, चाहे वो मोबाइल चार्ज जब हम चार्ज करते हैं उसके ज़रिए, या कोई हम फ़ैन चला रहे हैं। तो जब दो वायर आपस में मिलते हैं, एक जो उनका जो कहते हैं कि जिससे ये इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, दूसरा जो अर्थ से कनेक्टेड है, इन दोनों को जब हम मिलाते हैं तो कोई चीज़ हम यूज़ में लेके आ सकते हैं। सो चलिए आगे वीडियो देखते हैं। Flow. In order to move, electrons also require a difference in electrical potential. Simply put, electrons move from a higher electrical potential to a lower one. Imagine a bunch of balls on top of a hill. If they are not blocked, they will roll down any path that becomes available. हाँ जी, जिस तरह बता रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन आमतौर पे क्या होते हैं, जो हायर कंसंट्रेशन से है वो लोअर की तरफ जाते हैं। बड़ी प्यारी मिसाल दी है उन लोगों ने कि अगर आपके पास कुछ बॉल्स हो और उसको आपने ब्लॉक ना किया हो तो वो तब तक मूव करते रहेंगे जब तक वो हायर से लोअर एरिया की तरफ चले ना जाए। जब तक कोई उसको ब्लॉक ना कर दे या फिर जो उनका लोअर की तरफ जाने का वो जो फ्लो है वो ख़त्म ना हो जाए, वो ग्रेविटी उसको खींच रही है, तब तक वो बॉल चलती रहेंगी। सो इलेक्ट्रॉन भी इसी तरह है कि जब उनको मौका मिलता है हायर से लोअर की तरफ जाने का तो वो फ्लो करते हैं और करंट उसके साथ पास होता रहता है। This is similar to how electrons move from one electrical potential to another. But when a bird sits on a wire, both of its feet are at the same electrical potential. So the electrons therefore have no reason to flow through the bird's body. No moving electrons means no electric current. The bird is... कि जब परिंदे बैठ जाते हैं हमारे साथ, जब परिंदे बैठ जाते हैं वायर पे, तो उनको इलेक्ट्रॉन को रास्ता नहीं मिलता कि अगर वो फ़्लो करे तो कहाँ फ़्लो करे। अगर उनको रास्ता मिल गया, जिस तरह अगर कोई इंसान किसी वायर को टच कर लेता है तो इंसान ज़मीन पे खड़ा होता है, उसको एक रास्ता मिल जाता है इलेक्ट्रॉन को वायर से होते हुए इंसान की बॉडी से गुजर कर ज़मीन तक पहुँचने में। जबकि परिंदों के सिचुएशन में इस तरह नहीं होता, उनके पास कोई रास्ता नहीं होता तो उसकी तरफ फ़्लो करती नहीं है। पहली वजह तो इन लोगों ने ये बता दिया। अब आगे देखते हैं क्या बता रहे हैं। Unless it suddenly touches another electrical wire, especially one with a different electrical potential. If it does this, it opens a path for... बिल्कुल, जब अगर ये सेम परिंदा दो वायर पे बैठ जाए, दो वायर को टच करे तो इनको करंट लगेगा। जैसे देख सकते हैं ये एक परिंदे को लग गया और ये नीचे गिर गया। Buried in the ground, so it has a low electrical potential.
If a bird were to sit on that pole and simultaneously touch a wire, the current would once more flow from the high potential wire through the bird's body and into the low potential ground. This is जिस तरह बता रहे हैं कि अगर ये जो उनका टावर सा भी होता है वो जो वोट से बना होता है, अगर वो गीला हो या उसमें इस तरह की कंडीशन आ जाए कि इलेक्ट्रॉन फ्लो कर सके, तो जो बर्ड उसके ऊपर बैठता है उसको करंट लगने के चांसेस बन जाते हैं. is the same reason why it is dangerous for humans to touch live wires. Since we are almost always in contact with the ground, our bodies serve as a conductor for current to move from an area of high potential, like a wire, to an area of lower potential, the flow. जिस तरह वीडियो में बता रहे हैं कि हमारी बॉडी एक गुड या कह सकते हैं कि बेस्ट कंडक्टर प्रोवाइड कर देती है इलेक्ट्रिसिटी को. तो जब हम किसी वायर को टच कर लेते हैं, वो डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्लो करना शुरू कर देते हैं हमारी बॉडी से. तो चलिए आगे वीडियो देखते हैं कि आगे क्या बता रहे हैं. Our bodies make excellent electrical conductors, and the result is that we get zapped. This is why workers repairing live electrical wires use insulating materials, such as rubber, in their clothing and equipment. Even their bucket trucks are properly insulated. These insulating materials यहाँ पे क्लियरली बता रहे हैं कि अगर किसी ने इलेक्ट्रिसिटी का काम करना हो, वायर को डील करना हो, वायर को टच करना हो किसी काम की वजह से, तो क्या करना है कि पहले ख़ुद को अपने ज़मीन से आइसोलेट कर लेना है कि आपका कोई कॉन्टैक्ट ज़मीन से हो ही ना. अगर आपका कोई कॉन्टैक्ट ज़मीन से नहीं है तो आपको करंट लगने के वो चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं. इसलिए इन लोगों ने कहा कि क्या करते हैं कि आमतौर पर हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया जाता है कि जब भी किसी बड़े टावर पे काम करना हो तो हेलीकॉप्टर से लटक के आमतौर पे जो वायर लगाने वाले इलेक्ट्रिसिटी के कंपनी वाले लोग होते हैं वो काम करते हैं, उसको डील करते हैं, तो उनको करंट लगने के चांसेस कम हो जाते हैं. आइसोलेट होना ज़रूरी है. But humans should stay far away. हाँ जी, तो वीडियो आप लोगों ने देख ली. बिल्कुल उन लोगों ने एक एक पॉइंट क्लियर कर दिया इस पॉइंट से कि इलेक्ट्रिसिटी क्या है, किस तरह ये फ़्लो करती है, किस तरह इंसान को शॉक लगता है और परिंदों को शॉक क्यों नहीं लगता. अगर परिंदों को शॉक लगता है तो उसकी वजह क्या हो सकती है. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा. वीडियो पसंद आई होगी. अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें. अब दीजिए अपने दोस्त शमशेद अली को इजाज़त. अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिए. अल्लाह ने के बाद.